हेलो फ्रेंड्स, अगर आपकी भी फैन में खटखट की आवाज़ आ रही है ऑन करने पे तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि उस खटखट की आवाज़ को कैसे ठीक किया जा सकता है। प्लस मैं आपको अपने पंखे को भी दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, इसमें आपको प्रॉब्लम के सोल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए पहले उस वीडियो को देख लेते हैं कि पंखा में आवाज़ कैसे आ रही है। फ्रेंड्स, इसे खुद से बना पाना बहुत मुश्किल था, इसलिए मैंने अपने आसपास के इलेक्ट्रिशियन के पास ले गया और वहाँ पे इन्होंने देखा तो वायरिंग का ही जो प्रॉब्लम था, बेयरिंग का। तो बेयरिंग को काफ़ी निकालने की कोशिश की लेकिन ये निकल नहीं पा रहा था। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं कि काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी बेयरिंग को निकालने के लिए। तो इन्होंने कोशिश किया लेकिन नहीं निकल पाया। फिर इन्होंने अपना जो जुगाड़ होता है उस जुगाड़ से भी काफ़ी कोशिश किया बेयरिंग को बार बार निकालने का। ठीक है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी ये बेयरिंग को कैसे निकालेंगे। तो ये हमारा बेयरिंग देख सकते हैं, काफ़ी ग्रीस लगा हुआ है, सब कुछ लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पर भी जो सेकेंड वाला बेयरिंग है उसमें भी ग्रीस लगा हुआ है। तो ऐसे इसको निकालने की कोशिश किया लेकिन ये फिर भी नहीं निकल पाया। तो फिर काफ़ी कोशिश करने के बाद ये दूसरे मशीन के पास ले गए। फिर उन्होंने मशीन से उसको ठीक किया, फिर बाद में हमारा उस चीज़ को फिक्स हो पाया। तो काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी। कभी कभी काफ़ी पुराना हो जाने पे जो फ़ैन होता है नहीं निकल पाता है बेयरिंग, काफ़ी उसमें वो फंस जाता है, तो मशक्कत करनी पड़ी। लेकिन फ़िलहाल हमारा फ़ैन जो ठीक हो गया। बताते हैं किसका है। जैसा कि आपने वीडियो में देख लिया कि पंखा आवाज नहीं कर रहा है खटखट का। जो थोड़ी बहुत भी साउंड आती है तो वो जो छोटा वाला पंखा होता है काफी तेज चलता है, इसलिए वो हवा की आवाज होती है। ठीक है, उतना कोई भी नॉर्मल फैन लीजिए आप, नया भी खरीद के लाइए तो उतना आवाज आपको मिलेगा। ठीक है, तो वो हवा की आवाज होती है। तो जनरली जो प्रॉब्लम थी वो उसकी जो बेयरिंग होती है उसमें प्रॉब्लम थी। तो उसने मेरे बेयरिंग को, जो मिस्त्री था उसने नया डाला तो वो सही हो गया। बाकी थोड़ा सा ग्रीस और जो भी ऑयल था वो डालना पड़ा उसमें। तो आप इसको घर पे नहीं ठीक कर सकते हैं। अगर जो भी आपके पास इलेक्ट्रिशियन हो या जो भी आपके आसपास पंखा कूलर बनाने वाला आदमी हो उसके पास लेके जाइए तो आपका ये सिंपली फिक्स कर देगा। और जनरली आपको 100-200 में जो भी आपका कॉस्ट लगे इसी के अराउंड लगेगा और आपके पंखे से खटखट की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो जितना जल्दी से हो सके इसको फिक्स करा लीजिए, नहीं तो वो और जाके अंदर बाद में मुश्किल पैदा कर सकता है और भी ज़्यादा आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। तो यही था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और चैनल पर नहीं है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।